प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नोबिता टॉयज। अरे ये ट्रेन को क्या हुआ? ओ ये तो पलट गई। ओ इसका फिर भी देखो इंजन चल रहा है ना? हाँ देखो ना कैसे चल रहा है इसका इंजन। ओ नो, अब तो हमें इसे उठाना पड़ेगा। ओ जेसीबी आ गई। जेसीबी अब क्या ट्रेन को उठाएगी? ओ चलो चलो देखते हैं कैसे। ओ ये तो कोशिश कर रही है ट्रेन को उठाने को। ये देखो देखते हैं आज क्या जेसीबी ट्रेन को उठा लेगी। ओ लग तो रहा है उठा लेगी। चलो चलो देख। ओ इसने तो ट्रेन को भी उठा लिया। वाह जेसीबी तो बहुत पावरफुल है। इतना तो मुझे पता ही नहीं था कि ट्रेन को उठा लेगी, बट इसने तो ट्रेन को उठा लिया। आप कहाँ चली जेसीबी? कहाँ घूम रही है भाई ये जेसीबी? अब ये किसको जा रही है हेल्प करने? देखते हैं ये किसकी हेल्प करती है जेसीबी। ओ ये तो शहर पे निकली है। ओ ट्रेन देखो कैसे जा रही, चिक चिक गाड़ी। ओ ये जीप भी जा रही है, कितनी अच्छे से ये जा रही है। वाह कितनी बढ़िया चल रही है जीप। वाह इसके व्हील्स देखो कितने बड़े बड़े हैं इसके व्हील्स। सब के सब आज सफ़र पे निकले हैं। हाँ ये देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं हमारे पास, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। ये सारी की सारी गाड़ियाँ हमारे प्यारे दोस्तों के लिए। ये देखो ये तो ट्रैक्टर कहीं चल दिया। ये कहाँ चल दिया भाई? ये भी सफ़र पे चल दिया लगता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो क्या करोगे? सब्सक्राइब। चलो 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 जल्दी सब्सक्राइब करते रहो। ये देखो जेसीबी। ओ लग रहा है जी। ओ नो इसने तो कैप्टन अमेरिका को गिरा दिया। ओ ऑटो को भी गिरा दिया। ओ अब ये जेसीबी पूरी की पूरी कंट्रोल से बाहर है। अब ये देखो सबको तोड़ फोड़ करने में लग गई है। पागल हो गई जेसीबी, पागल। ये देखो गाड़ी को पीछे धकेलते जा रही है। क्या हो गया जेसीबी को? ओह नो ये गाड़ी भी पीछे धकेल दी। ओहो भाई क्या हुआ ऐसे क्यों गुस्सा कर रही हो? अभी तक तो तुम ठीक थी, गाड़ियाँ तुम सीधी कर रही थी, अब तुम गाड़ियाँ गिरा रही हो। ऐसे कैसे चलेगा? नहीं ऐसे नहीं चलेगा। अरे मत गिराओ। अब किसको गिरा? ओह नो ये तो पूरा कुचल के रख दिया कैप्टन अमेरिका को। ओह माय गॉड क्या हो गया ऐसा भाई? अरे अब ये लो, अब ये वंडर कार पे पीछे चल दिए। अरे ऐसे मत करो भाई, हेल्प करनी चाहिए। ये अरे ये कहाँ बिल्कुल कैप्टन अमेरिका पे गुस्सा ही हो गया। क्या बात है? ओ ये देखो इधर, ये देखो एनिमल्स को भी गिराने लगी है। पागल हो गई है जैसे भी, पागल। इसको कोई संभालो भाई, संभालो। ये देखो अब ये किधर चल दी? अब इसका ये ट्रैक्टर ट्रॉली पे इसका दिमाग खराब हो गया। ये देखो अब इसको पलटेगी भाई। उसके व्हील्स देख रही है? व्हील्स कितने मोटे मोटे हैं उसके। हाँ देखो तुम्हारी पूरी जान निकली जा रही है घुमाने में। और तुम पलट के दिखाओ तुम पलट के। हाँ ये देखो कर लो तुम कोशिश कितनी भी, इसको नहीं पलट पाओगी। ये तो मेरी प्यारी सी ट्रैक्टर है ना दोस्तों? ये देखना इसको नहीं गिरा पाएगी, पागल जरूर हो गई है। ये देखो हाँ धक्का जरूर दे सकती है पीछे से, ये मैं मान सकती हूँ, लेकिन ये इसको गिरा नहीं सकती क्योंकि इसके व्हील्स देख रहे हो आप कितने बड़े बड़े से हैं। ये देखो चल देखते हैं क्या करती है भाई जेसीबी। धक्का दे रही है। ये तो बहुत बढ़िया। ओह माय गॉड इसके ऊपर ही चढ़ गई तो कैसे धक्का दे रही है। अरे वाह ये तो बहुत अच्छे से धक्का दे रही है। वाह कितनी अच्छी लग रही है, क्यूट लग रही है। ये देखो दोनों सफ़र पे निकल लिए। बढ़िया है। चलो ठीक है दोस्तों, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।